अगर आप चाहते हैं कि जावा स्पैरो सिर्फ अंडे ना दे बल्कि ताकतवर, सेहतमंद और तेज़ी से ब्रीड करे तो आज की ये वीडियो आपके लिए गेम चेंजर साबित होने वाली है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं पिंचेस पैराडाइज। आज हम बात करने वाले हैं जावा स्पैरो ब्रीडिंग फार्मूले पर, वो भी मुकम्मल स्टेप बाय स्टेप अंदाज में। ये फार्मूला ख़ास तौर पर उन भाइयों के लिए है जिनकी जावा स्पैरो अंडे नहीं दे रही, अंडे ख़राब हो जाते हैं, बच्चे कमज़ोर पैदा होती है या साफ फूड सही तरीके से समझ नहीं आ रहा। आज की पूरी वीडियो का मेन फोकस सॉफ्ट फूड होगा, क्योंकि जावा स्पैरो की ब्रीडिंग में 70% कामयाब का दरामद सॉफ्ट फूड पर होता है। जावा स्पैरो की नेचर और ब्रीडिंग साइकिल 10 टॉपिक पर आज बात करेंगे। पहला, जावा स्पैरो की नेचर और ब्रीडिंग साइकिल, ब्रीडिंग सीजन और सही उम्र, जोड़ा बनाने का सही तरीका, केज, नेस्ट और माहौल, सॉफ्ट फूड क्यों ज़रूरी है, सॉफ्ट फूड की अज्जा, सॉफ्ट फूड बनाने का स्टेप बाय स्टेप फार्मूला, फीडिंग टाइम टेबल, अंडे हैचिंग और बच्चों की केयर, आम गलतियाँ और उनका हल। जावा स्पैरो तो सबसे पहले हम बात करते हैं जावा स्पैरो की नेचर का। जावा स्पैरो फितरी तौर पर मजबूत बर्ड है, लेकिन ब्रीडिंग के वक्त ये हाई प्रोटीन मांगता है, हाई कैल्शियम मांगता है और सॉफ्ट फूड के बगैर मुकम्मल ब्रीड नहीं देता। ये बात हमेशा याद रखें, जावा स्पैरो बगैर सॉफ्ट फूड की ब्रीड तो करेगा मगर कामयाब नहीं होगा। ब्रीडिंग के लिए सही उम्र, नर कम अज़ कम 7 से 8 माह का होना चाहिए, मादा कम अज़ कम 8-9 माह की होनी चाहिए। बहुत जल्द ब्रीडिंग करवाना, अंडे ख़राब हो जाते हैं, फिर मादा कमज़ोर होती है, बच्चे मर जाते हैं फिर। ठीक है दोस्तों। तीसरा, जोड़ा बनाने का सही तरीका, पहले नर और मादा अलग रख के दोनों को 15 दिन सॉफ्ट फूड पर तैयार करें। नर की चोंच ज़्यादा सुर्ख और आवाज़ तेज़ होगी, मादा निस्बतन खामोश होगी। नंबर 4, केज और नेस्ट, केज साइज कम अज़ कम 18x18x24 इंच का होना चाहिए। लकड़ी का नेस्ट बॉक्स लगाइए। नेस्ट मटेरियल नारियल फाइबर या खुश्क घास आप इसको दे सकते हैं। नंबर 5 नंबर पर सॉफ्ट फूड क्यों ज़रूरी है। सॉफ्ट फूड अंडे बनाने में मदद देता है, मादा को ताकत देता है, बच्चों की ग्रोथ तेज़ करता है। नंबर 6, सॉफ्ट फूड की अज्जा मेन फोकस। सॉफ्ट फूड में नंबर 1, उबला हुआ अंडा, ये प्रोटीन का सबसे बड़ा ज़रिया है। ठीक है। नंबर 2, ब्रेड, इसमें डबल रोटी एनर्जी देता है, अंडों को पाइन करता है। नंबर 3, जिंगा का पाउडर, नेचुरल प्रोटीन, ब्रीडिंग हार्मोन एक्टिव करता है। नंबर 4, मोरिंगा पाउडर, कैल्शियम प्लस आयरन, अंडे मजबूत बनाता है। ठीक है ना दोस्तों। तो दोस्तों अब नंबर 7, सॉफ्ट फूड बनाने का स्टेप बाय स्टेप तरीका। ठीक है दोस्तों, तो इसे गौर से सुनने। स्टेप 1, उबला हुआ अंडा अच्छी तरह मैश करें कद्दूकश के साथ। स्टेप 2, डबल रोटी बारीक पीस कर शामिल करें इसमें। स्टेप 3, एक चुटकी जिंगा पाउडर शामिल करें। स्टेप 4, एक चुटकी मोरिंगा पाउडर शामिल करें। स्टेप 5, सबको अच्छी तरह मिक्स करें। नोट, सॉफ्ट फूड हमेशा ताज़ा बनाइए, कभी भी दूसरे टाइम का बना हुआ सॉफ्ट फूड अपने परिंदों को ना दीजिए। अब इसको जब आप ये सब फूड तैयार करेंगे तो इसे सुबह के वक्त देना है। ठीक है दोस्तों। सुबह के वक्त जब परिंदे भूखी होती है तो इससे बहुत एनर्जी उसको मिलती है। अब अंडे और हैचिंग टाइम जावा स्पैरो का होता है 7 से 5 दिन में मुकम्मल। हैचिंग 14 दिन में होती है। बच्चों को पहला खाना वालिदैन सॉफ्ट फूड से देती है। अगर आप सॉफ्ट फूड देंगे तो इससे बच्चे भी बहुत सेहतमंद निकलेंगे आपके पास। ठीक है दोस्तों। 10 दिन तक केज साफ ना रख के बच्चों की केयर, ठीक है ना। सॉफ्ट फूड की मकदार बढ़ा दे, पानी रोज़ बदले। ठीक है दोस्तों। अगर 10 दिन तक केज साफ ना करें, आप ये ना समझे कि मैं केज की बात कर रहा हूँ, मैं जो आप बॉक्स लगाएंगे या मटकी लगाएंगे उसको साफ मत किया करें जब बच्चे बाहर निकल आ जाए। खैर उसको छोड़ने इस तरह छोड़े, जब बच्चे उड़ना सीख जाए तो फिर आप उसको साफ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों। आम गलतियाँ, पुराना सॉफ्ट फूड कभी भी परिंदों को ना दिया करें। ज़्यादा जिंगा पाउडर मत डाला करें। गंदा पानी कभी भी अपने परिंदों को मत बताइए। आखिरी बात, अगर आप इस पूरे फार्मूले को सब्र और तरतीब से अपनाएंगे तो जावा स्पैरो तेज़ी से ब्रीड करेगा, अंडे ज़्यादा होगी, बच्चे मजबूत होंगे इंशाल्लाह। ब्रीडिंग कोई जादू नहीं, ये सही तरीका, सही खुराक का खेल होता है। ठीक है ना। तो ये था जावा स्पैरो ब्रीडिंग फार्मूला
میں نے آپ کے لیے یہ ایک ترتیب وار مکمل اور سافٹ فوڈ فوکس طویل ویڈیو بنائی، اس لیے تاکہ آپ کو یہ آگے کوئی بھی ٹینشن پیش نہ کر پائے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی چھوٹی سی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی دیجیے۔ تو ملتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پرندوں کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔